इसके ऊपर इंसान खड़ा भी हो जाए तो डब्बे पिसने वाले नहीं हैं, काफ़ी मजबूत डब्बे हैं, जैसे लक्कड़ ये कहते हैं ना, ऐसे हमारे पास इस्तेमाल भाई इस्तेमाल करते हैं। ये देखिए, ये घर की शिफ्ट बर्तन के लिए दिने सेट डालने के लिए या आप लोग इस्तेमाल करते हैं। भाई इधर अगर ऊपर खड़े हो जाए ना, आप खड़े होकर भाई इसको दिखाओ कैसे लगता है ये भाई, आप भी खड़े हो जाए। ये देखें कितने अच्छे मजबूत डब्बे हमारे घर पे पास। अस्सलाम वालेकुम भाई। वालेकुम सलाम जी। आपका नाम? मदर भाई, अपनी दुकान का नाम बताइएगा। इस्तामाल गता। ठीक है, तो एड्रेस बताइएगा। ये न्यू अस्पताल की बैक साइड। न्यू अस्पताल की बैक साइड में है। तो आप कौन कौन से कार्टन खरीद रहे हैं और आपके पास फ्रेश भी कार्टन होते हैं, तफसील बताइएगा। नए भी होते हैं, पुराने भी होते हैं, यानी कि पुराने को टेप वगैरह लगा के भी बेचते हैं। ठीक है, तो नए भी बनवा के भी बेच रहे हैं। चलें, वो ज़रा तफसील बताइएगा कि कौन कौन से हैं आपके पास। ये हमारे पास सबसे बड़ा ये साइज लगा हुआ 22-36 में। ये 22-36 है। हाँ जी, इनका साइज 22-36 है, हाइट इनकी 20 इंच है। सही है। थोड़ी से ये छोटे लगे हुए हैं 17 बाई के। 17-22 आगे हाँ बताइएगा। तो इनके आगे यानी कि ये 14-24 का लगा हुआ है। 14-24। हाँ जी, ठीक है, उसके साथ उनके साथ वो 14-36 है। 14-36। अच्छा, इनमें जो अभी आपने 4 किस्म के बताए, हाँ इनमें कम से कम वेट कितना डाल सकते हैं? इसमें आप तकरीबन डाल सकते हैं 50 के जी। 50 के जी तक। हाँ जी, और इसमें 40 के जी डाल 40 के जी। इसके आगे 30 के जी में आ जाता है। 30 के जी और ये 35 के जी 35 के जी से आगे आगे चलिए। यानी कि ये देखेंगे इसमें भी 30 के जी आ जाएगा, इसमें 40 के जी आ जाएगा। ठीक है, ये साइज बताइएगा बड़ा वाला जो साइज जो है वो 23 और 27 इंच है। सही है। ज़्यादा मालूमात चाहिए हो तो वो फिर आप ज़्यादा जितना चाहिए वो मिल जाएगा, अगर ज़्यादा आता हो तो बनवा के भी दे देंगे उससे। ठीक है। हाँ जी, ये दूसरी साइड पे भी है। हाँ जी, ये 30 के जी का डब्बा है। इनकी लंबाई है 31 इंच, चौड़ाई 14 इंच की है। हाँ जी। हाइट इनकी 24 इंच है। तो इसमें वेट कितना डाल सकते हैं? 30 के जी डाल सकते हैं। 30 के जी तक वेट डाल सकते हैं। हाँ जी, ठीक है भाई ये डब्बे हैं बर्तन वगैरह डालने के लिए, कपड़े वगैरह डाल लो, और घर की शिफ्टिंग के लिए अच्छे डब्बे हैं ये। ठीक है, और इसके बाद आ इनका साइज़ बताइएगा। इनका साइज तकरीबन है 2 फुट लंबाई में है, 15 इंच चौड़ाई में है। ठीक है, तो हाइट भी 15 इंच ही है। 15 इंच। तो ये इंसानी हाथ से उठाए हुए सही तरीके से जाएगा। ठीक है, तो ये बताइएगा। ये चिकन के लिए लोग पिकनिक वगैरह पे जाते हैं। हाँ जी, तो साथ लेके जाते हैं इसमें, यानी कि अब हमारे पास बर्फ़ के लिए सब कुछ होता है इसमें। ठीक है, इसमें इसका साइज़ बताइएगा। इनका साइज होता है 20 इंच लंबाई में है। हाँ जी, 15 इंच चौड़ाई में है। तो हाइट भी इनकी 15 इंच की है। ठीक है। हाँ जी, इसमें हल्के भी होते हैं, अच्छे भी होते हैं, भारी। इसके बाद ये दूसरा दिखाइएगा। ये छोटे में आ जाता है उसमें। सही, तो इसमें यानी कि 15 के जी आ जाता है। 15 के जी तक। हाँ जी, ठीक है। चिकन वगैरह डाल देते हैं। चिकन वगैरह कोई भी चीज़ जो हाँ जी। कुछ दूसरी जगह पे आप भेजना दूसरी चाहें। जगह पे शिफ्ट करने जो होता है। ठीक है, माना भाई वो दूसरे डब्बे लेकर आओ। ये हमारे पास 2 का डब्बा बना हुआ है। तो इसमें यानी कि लाइट वेट सामान आ जाता है, जो तो हल्का सामान डाल दो तो। वज़न में कम वाला। हाँ जी, कपड़े वगैरह या मुख्तलिफ चीज़ें डाल के वगैरह। बेड के नीचे भी आ जाता है। ठीक है, इसका साइज़ बताइएगा भाई। 2x2 का डब्बा है। ये 2x2। हाँ जी, हाइट 1 फुट की है। ठीक है, तो ये यानी कि बेड के नीचे भी इंसानी हाथ से आ जाता है। ठीक है। तो घर का सामान इसमें डाल। ठीक। ये हमारे पास ये पायलट भी होते हैं सामान रखने के लिए, या अगर घर में रखना है तो आपको पानी का खतरा होता है, तो इसमें आप पायलट नीचे रख लें, ऊपर सामान रख लें, आपकी सामान की बचत हो जाएगी। ठीक है, ये स्टोर वगैरह में और वेयर हाउस में इस्तेमाल। हाँ जी, ठीक है, तो उनके लिए यानी कि ये बेहतर चीज़ है। ठीक है। ये हमारे पास ये पैकिंग के रोल भी हैं गत्ते के, और अगर इस बर्तन शीशे के बर्तन वगैरह इसमें पैक करते हैं, और किसी चीज़ में यानी कि डब्बे के अंदर लगाने, आपका सामान बिल्कुल सेफ हो जाएगा इसमें। ये हमारे पास पैकिंग होती है। ठीक जी, अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज ये हम भाई आए हैं, इनको हम अपना तारुफ देंगे। मेरा नाम फैसल मुस्तफ़ा है, और हमारा जो सा काम है ये नए और पुराने कार्टन्स हैं। हाँ जी, जो शिफ्टिंग के लिए भी इस्तेमाल होते हैं और मुख्तलिफ़ आइटम्स के लिए इस्तेमाल होते हैं, जिनमें जो छोटी कंपनीज़ हैं वो अपना माल तैयार करके डालती हैं, गारमेंट्स वाले भी डालते हैं, और घरेलू शिफ्टिंग के लिए भी इस्तेमाल होते हैं, जिनमें क्रॉकरी वगैरह का कीमती सामान जो है वो महफूज तरीके से आ जाए। इसमें मुख्तलिफ साइज़ हैं जिनमें हमारे लिए नए और पुराने कार्टन वगैरह इस्तेमाल होते हैं। जैसा आप देख रहे हैं कि इनमें भी मुख्तलिफ साइज़ पड़े हुए हैं हमारा पास, नए और पुराने हैं। एयरपोर्ट साइज़ का भी, कार्गो साइज़ भी,
कार्गो साइज भी है हमारे पास। जो अमूमन भाई परेशान होते हैं कि जी हमारा कॉटन नहीं मिल रहा इस साइज़ में और एयरपोर्ट में नहीं जा सकता, कि एक हमने ये नया कॉटन हमने तैयार करवाया है बिल्कुल एयरपोर्ट साइज़ में, जिसमें आपको तंगी नहीं होगी कार्गो में। और इसी लिहाज से हमारे पास मुख्तलिफ आइटम्स भी हैं जो पैकिंग के लिहाज से इस्तेमाल होती हैं, जिनमें ये टेपें मुख्तलिफ साइज़ की हैं, शिलिंग रोल हैं और बबल रैप के लिए भी बबल रैप वगैरह हर चीज़ पैकिंग के लिहाज से हमारे पास हर चीज़ अवेलेबल है अल्हम्दुलिल्लाह। और ये आप देख सकते हैं कि जैसा हर तरह का साइज़ आपको जितनी भी क्वांटिटी में चाहिए, कम ज़्यादा जैसे भी है आपको अवेलेबल हम कर सकते हैं। I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding. From the words I spit, so sharp, so freezing. So cold, behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal them. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling. I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times. Cause anything worth doing is a tough climb. And I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times. Cause anything worth doing is a tough climb. Cause I'ma live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I go by at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time and I'll soon be winning. I live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I go by at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time and I'll soon be winning. I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding. From the words I spit, so sharp, so freezing. So cold, behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal them. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling. I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times. Cause anything worth doing is a tough climb. And I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward through the tough times. Cause anything worth doing is a tough climb. Cause I'ma live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I go by at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time and I'll soon be winning. I live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I go by at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time and I'll soon be winning. I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed them. If you're coming for me,